और यार इसमें आगे ताते और हमारा प्लान है आलू भेजने का, क्योंकि हम लोगों ने आलू रैंडम ला दिया और हम लोग के बैग में आ गया, तो अभी इसको हम डाल देते हैं इसके अंदर। सो हेलो गाइज़, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। सो गाइज़, आज मैं और मेरे भाई ने एक नया प्लान किया है नाइट कैंपिंग करने का, और हम लोग आज नाइट कैंपिंग करने वाले। पूरा रात यहाँ पे कैंप में मतलब अपना स्टे करने वाले और अपना बनाएंगे हम लोग आज बारबेक्यू मस्त बनाएंगे और खाएंगे। आप देखना लास्ट तक, आपको बहुत मज़ा आएगा। और बहुत इधर पे डरावना लग रहा है, मतलब इतना डरावना लग रहा है ना, देख सकते हैं पीछे कुछ नहीं, एकदम अंधेरा अंधेरा। सिर्फ मैंने अपने फेस के ऊपर लाइट मारा है तब जाके गाइस कुछ ना कुछ दिख रहा है, वरना एक देखो मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखो अंधेरा, देखो ये गाइस, ये पूरा अंधेरा है और हम लोग यहीं पे नाइट कैंपिंग करने वाले हैं। और सिर्फ 2 लोग हैं, मैं और सिर्फ मेरा भाई है। सो गाइस, टाइम पास नहीं करते और चलते अपना कैंप लगाते हैं फटाफट, और उसके बाद बनाएंगे खाना। बिकॉज बहुत भूख लगा है, बहुत दूर से हम लोग आए यहाँ पे कैंपिंग करने के लिए। हम लोग बहुत दूर आए अपने घर से कैंपिंग करने के लिए। पूरा नाइट कैंपिंग है यहाँ पे, बहुत डर के। मैं आपको माहौल दिखाऊंगा रात को, बहुत मज़ा आएगा। चलिए टाइम पास नहीं करते हैं तो लगाते हैं अपना कैंप। सो गाइस, फाइनली हम लोग ने अपना कैंप, देख रहे हो आप, कैंप लगा लिया है पूरी तरह से, और अपना सामान विमान सब सेटअप कर लिया है यहाँ पे। अब सिर्फ बॉन फायर करने का है, उसके लिए अभी हम लोग जा रहे हैं लकड़ी लेके आने, और फिर यहाँ पे बॉन फायर करेंगे। और ये रहा हमारा स्टोव, ये रहा हमारा गैस, ये भी हम लोग ने साथ कैरी किया है। आप भी कैरी करो, बिकॉज यहाँ पे कहीं लकड़ी मिला नहीं मिला तो ये एक इमरजेंसी में रहना ज़रूरी है। और ये आज पनीर का बनेगा, पनीर टिक्का जिसको बोलते हैं, बारबेक्यू मस्त बनाएंगे और मस्त खाएंगे। और इधर ही हम लोग आज पूरा रात गुजारने वाले हैं। कल मॉर्निंग में हम लोग यहाँ पे घर पे जाएंगे। नाइट कैंपिंग आप गाइस बोल रहे थे ना, कभी नाइट कैंपिंग करके दिखाओ, आज हम लोग नाइट कैंपिंग करके दिखाने वाले हैं। तो चलते बिना टाइम पास किए लकड़ी लेके आने वहाँ से, चलो। सो गाइस, हम लोग ने अपना कैंप देखो ऐसे ही छोड़ दिया है। ये देखो अब हम लोग जा रहे हैं, अब जा रहे हैं हम लोग लकड़ी लेने, सॉरी। हाँ, ये देखो गाइस हमारा कैंप, और मैं और मेरा भाई जा रहे हैं। एक लकड़ी तो हमारे बैंक के कैंप पे भी पीछे याद दिखा, एक लकड़ी ये रहा, ये लकड़ी मिल गया। अभी हम लोग जा रहे हैं सेकंड दूसरा लकड़ी लेके आने। यहाँ पे गाइस साहब का बहुत सारा लकड़ी कलेक्ट करना है, बहुत सारा लकड़ी कलेक्ट करना है, तो चलते लकड़ी कलेक्ट कर। मेरे भाई को देखिए लकड़ी कलेक्ट कर रहा है, ये देखिए लकड़ी। फाइनली हम लोग जंगल में जा रहे हैं लकड़ी कलेक्ट करने के लिए। देखिए ये देख सकते हैं आप, सबके दूसरी जगह पे लकड़ी लेने के लिए। इतनी देर मशक्कत करने के बाद हमारा फाइनली बल्ब जल गया। और चल और लकड़ी ढूंढेंगे। ये पकड़, यहीं साइड में रख दे दोस्तों, बाद में वापस आएंगे तो ले लेंगे। लकड़ी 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 लकड़ी। हेलो, आप लोग कहाँ हो यार, फ़ोन करके बता दो पहले। सो गाइस, मेरे भाई ने फाइनली लकड़ी लेके आ गया है। इधर लकड़ी है, देखो लकड़ी पुट्ठा विट्ठा सब मिल गया इसको। तो माफ करना। और चलते अब अपने कैंप की तरफ। हम लोग ने लकड़ी जमा कर लिया है, ज़्यादा नहीं है, और कैंप की तरफ चलते हैं मस्त। और मिलेगा तो ले लेंगे। ये रहा हमारा कैंप के पास। ज़्यादा लकड़ी नहीं है बट ठीक है। तो गाइस, अब चल रहे हैं हमारी कुरकुरा। फाइनली हम लोग जा रहे हैं कुरकुरा खाने के लिए। अभी कुरकुरा खाते हैं, तो घर से कुछ खा के नहीं आए थे, इसके लिए चले कुरकुरा खाएंगे अभी। कुरकुरा खाने के बाद हम लोग बारबेक्यू बनाने वाले हैं। हम लोग अपना प्लान है, पीछे साइड में बॉन फायर करने वाले हैं। ये है पनीर, और पनीर का बनेगा बारबेक्यू, और बारबेक्यू बनने वाला है। आपको दिखाएंगे, आपको भी खिलाएंगे। आप बस लाइक का बटन ऐसा खट करके दबा देना, और सब्सक्राइब कर देना जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया हो। बिकॉज देखो हम लोग इतना रात रात को आ रहे हैं, इसमें हम लोग को मज़ा नहीं आ रहा है, हम लोग की तो पूरी फट रही है। हम लोग आपको एक्सपीरियंस दिखा रहे हैं कि एक्सपीरियंस क्या होता है नाइट कैंपिंग करने का। यहाँ पे कोई नहीं है, हम लोग एकदम जंगल पहाड़ के अंदर है, पहाड़ है बहुत बड़ा, उधर पे हम लोग। तो चलते कुरकुरा खाने के बाद हम लोग चलते बॉन फायर करते, उसके बाद अपना बनाएंगे पनीर टिक्का और आपको दिखाते। सो गाइस, अभी भाई बॉन फायर करने वाला है, इसके लिए पत्थर लगा रहा है पूरा, इसके अच्छे से लगा। अरे सिनेमैटिक निकालने का नाम। अच्छा, पत्थर किस लिए लगा रहा है बता दे। ताकि ये जो घास है, मतलब जो घास है ना अभी सूखे तो अगर आग वगैरह है तो बढ़े ना ज़्यादा, और टेंशन भी ना रहे इस बात की।
और मतलब चिंगारी वगैरह इधर से निकल के ना जाए। भाई मैन वर्सेस वाइल्ड बन रहे क्या? हाँ वही हाँ तो उसमें वो जोंक और कीड़ा भी खाता है, खा के आ कहीं से जाके जा। अभी लकड़ी को छोटा छोटा ही पीस रहना चाहिए, बड़ा बड़ा पीस। गाइस मैं सिर्फ बैठने के लिए आया हूँ यहाँ पे, कुछ काम दाम नहीं करूँगा। ये देखो अंधेरा हो गया, अरे कुछ दिख रहा है क्या? चल करे। ये देखो, अरे ये देखो, दिखा दे, इधर दिखा दे। ये देखो अभी जलने वाला कैंप इसको फायर। टॉर्च, अभी कैंप फायर जलेगा इस कैंप फायर। इसकी भी एक अलग ही मजे है जिंदगी के। कैसा? विदाउट कैंप फायर गाइस, विदाउट कैंप फायर ना कैंप का मज़ा नहीं। कैंप फायर होना चाहिए, वो चाहे दिन में हो चाहे रात में हो, बिकॉज ना इससे ना जानवर लोग के आने का खतरा भी नहीं रहता। और सेकंड थिंग है ना, सांप वगैरह भी है ना वो भी नहीं आते। और थर्ड है ना, जो मतलब किसी को रोशनी हो जाता है थोड़ा सा, तो अपने को भी थोड़ा डर कम लगता है। बिकॉज ना अभी मैं अगर ये लाइट बंद कर दूंगा ना तो आपको अंधेरा ही अंधेरा दिखेगा। चाहिए तो चेक कर लो, ये देखो, ये देखो कुछ दिख रहा है? चारों साइड कुछ नहीं दिख रहा है। अभी दिखा, लेकिन अभी बंद कर दूंगा तो देखो कैसे दिखेगा। ये देखो। सो चलते अपना गैस लगाते हैं गपचुप। और क्यों लगा रहे हैं हम लोग गैस? खाना बनाने के लिए, और कुछ नहीं लगाएंगे। कैंप फायर कैसे चलेगा फिर? हाँ हाँ सॉरी, माचिस नहीं लाए ना, तो कैंप फायर जलाने के लिए जलाना जरूरी है। ये देखो, अरे भाई कैमरा दूरी। अरे क्या यार, क्या कैंपिंग करेगा यार। सो गाइस पहला ऐसे ही होता है, पहली बार। धीरे धीरे सब दे देंगे। देखो आग लग चुकी है, आग लग गया, देखो आग लग गया है। और ये हम लोग अब चाहेंगे, हम लोग उसके अंदर कैंप फायर के अंदर लगाएंगे आग। क्या था? सो लगाते हैं आग। देखो एक कागज़ ले ले सो। ये रहा पुट्ठा, इसे लगाते हैं आग। एंड देन उसमें डाल दो। अरे लग गई। बंद कर दे। सो गाइस लग चुकी है आग, और हम जाते हैं वहाँ पे। अभी हम जाते हैं अपना कैंप फायर के पास। कैंप फायर में आग लगाने के लिए। ओके लग चुका है, बस आग बढ़ते जाए। ओ भाई ओ भाई गर्मी। गाइस आपको एक मज़ेदार चीज़ बताओ। आज ना हम लोग यहाँ पे आलू और नमक खाने वाला, आलू भूज के खाने वाले आज हम लोग। बट हम लोग का प्लान नहीं था, हम लोग कुछ और सोचे थे, बट ठीक है इसमें करेंगे। कच्चा चाहे पक्का चाहे कच्चा, लेकिन खाएंगे तो खाएंगे जरूर। आग लग रहा है। फाइनली हमारा आग हो गया है, बॉन फायर रेडी हो गया है। और ये रहा हमारा कैंप। और चलते हैं अभी अपना स्टोव जलाएंगे, उसके ऊपर बनाएंगे बारबेक्यू। इस हम लोग तो ट्राई करेंगे इसके ऊपर ही बनाने का, उसका कोई इस्तेमाल नहीं करेंगे, बिकॉज इसका खाना खाया हुआ मज़ा कुछ इसके ऊपर का टेस्ट ही अलग रहेगा। तो चलते हैं, बनाते हैं, टाइम पास नहीं कर। सो गाइस आग लग चुकी है, और आप देख सकते हैं बहुत ही ज़्यादा मतलब बड़ी आग है, मतलब समझ लो यार। इसमें आग निकलते हैं, और हमारा प्लान है आलू भूजने का, क्योंकि हम लोगों ने आलू रैंडमली ला दिया और हम लोग के बैग में आ गया। तो अभी इसको हम डाल देते हैं इसके अंदर। फटाफट हम लोग लकड़ी ढूंढ के लेके आते हैं, बिकॉज लकड़ी कम है। ये देखिए लकड़ी पूरा जल के पूरा देखो कैसा हो गया है, और लकड़ी कम है। वो तो अच्छा है हम लोग के पास गैस है। तो चलते फटाफट मैं लकड़ी लेके आता हूँ, और मेरे भाई को बोलता हूँ यहाँ पे बॉन फायर करने को। ठीक है, तो जो हो गया, और मैं लकड़ी लेके आता हूँ फटाफट। तो चलते हैं, मैं लकड़ी लाने के लिए जा रहा हूँ। मेरा भाई उसी जगह पे बॉन फायर कर रहा है, और मैं चल रहा हूँ लकड़ी लाने के लिए टॉर्च लेके। सर्दी हो गया गाइस बहुत ज़्यादा। देखते लकड़ी मिलता किधर है। फिलहाल में तो मुश्किल है लकड़ी, देख रहे हो वैसा सपाट जगह है ना, सपाट जगह पे लकड़ी बहुत मुश्किल है। फिर भी देखते हैं, मिल जाए तो बहुत अच्छी बात है। गाइस लकड़ी पूरा गीला है यहाँ पे, एक भी सूखा लकड़ी है ही नहीं। फिर भी ट्राई करते इसी में का ये सब लेने का। ये सब लकड़ी लेते और चलते, और लकड़ी ले तो कम पड़ जाएगा। इतने से लकड़ी में होने वाला नहीं। देखो गाइस लकड़ी ले लिया इतना सारा। चलते अब भाई के पास, इधर है भाई बहुत ही ऊंचा है। गाइस फाइनली लकड़ी विकड़ी ले लिया हूँ। ये देखो लकड़ी, ये रहा। चलते भाई के पास।
बहुत ठंडी लग रहा है इधर पे, ऊपर से सर्दी भी हो गई। ये रहा, लकड़ी बहुत कीमती है इस टाइम पे, फिर इस जंगल में क्या क्या बहुत मुश्किल से ये देखो लकड़ी मिल रहा है, देख सकते हो। और हमारा आग बुझने से वाला था, बच गया, देख सकते हो यार। लेकिन गाइस मेरा भाई वहाँ पे आग जला रही है। मेरी मम्मी ना मतलब बोल रही थी, मतलब मेरी मम्मी बोली जाने के लिए, तो मैं बोला हाँ ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग ने बोला कि यहाँ पे बहुत लोग कैंपिंग लगाते हैं, बट आज के दिन कोई नहीं है। हमारी मम्मी हमके कहत रहे कि बेटा मत जा, कोई रही कि नहीं रही, लेकिन हम आ गई, नहीं का करी अब। हाई देखा तो ये हाल होत बा, कोई नहीं के यहाँ देख ला। हाई देखा, हाई कुल देखा था वाह बचवा, नाइट कैंपिंग करल खाए का काम नहीं बा, बड़ा मुश्किल से होला बचवा, बड़ा रखे के बड़ेला पेशेंट। और हाई देखा जिंग लगा हुर हुर कर रहा है, जिंग लगा हुर हुर। गाइस डर तो बिल्कुल भी नहीं लग रहा है, लेकिन अभी ना कुछ तो आवाज़ आ रहा था ऐसा, मैं आपको बाद में दिखाऊंगा। आवाज़ तो आ रहा था, पूरा जंगली है ना गाइस। अभी देखो ना, लाइट बस बंद कर दूंगा ना, खत्म खेल रहे हैं, पता भी नहीं चलेगा कि मेरा भाई इधर बाजू में बैठा ना, वो गायब हो जाएगा। पहले काला पहन क्या है, पहले काला पहन क्या है। ये चलते इसके अंदर हम लोग ने आलू डाल दिया, इसके अंदर आलू अभी पकेगा। और चलता हूँ मैं, तब तक बारबेक्यू की तैयारी करता हूँ। मैं करूँ मैं, मेरा भाई जाएगा तैयारी करने के लिए, दिखाते चलो तैयारी दिखाते, लेट्स गो। तब तक अपना बॉनफायर देखो। तो गाइस अब हम लोग बनाने जा रहे हैं बारबेक्यू, और तैयारी चालू हो गई है। पनीर है हम लोग के पास ऑलरेडी, एंड अरे टमाटर था ना, तो कहाँ पे टमाटर हाँ मिल गया, टमाटर भी है। अबे भाई किधर है, इधर है इधर। टमाटर ये बहुत छोटा सा है ना, बट हो जाएगा काम। चलो स्टार्ट करते हैं। परफेक्ट, सही ना। गाइस मेरा भाई देखो कितना मेहनत कर रहा है, हमारा बॉनफायर देखो बुझने वाला है। अभी फिर से हमको बॉनफायर का लगाना पड़ेगा अपना बारबेक्यू बनाने के लिए। बॉनफायर नहीं, कैंप सॉरी कैंप फायर, बॉनफायर बोल रहा हूँ, कैंप फायर। सो इधर पे बहुत डरावना भी लग रहा है, अजीब तरह का डर भी लग रहा है, बिकॉज पूरा जंगल है ना इसका करजत के जंगल में है हम लोग, एकदम डीप जंगल। वहाँ पे छोटा सा पहाड़ है, उसके नीचे का पॉइंट। सो गाइज हमें बिल्कुल भी आइडिया नहीं बारबेक्यू कैसे बनता है, तो हम लोग ने अपने अंदाज से, अपने तरीके से बनाने की कोशिश की। ये है चिकन मसाला। चिकन मसाला। अब इसको हम लोग क्या करेंगे, इसके ऊपर डालेंगे, तो मैं बताता हूँ कैसे। ट्राई तो करेंगे पूरा अच्छा बनाने का। ओके, कट करने के बाद इसको ऊपर से ऐसे कर देंगे, ताकि ज़्यादा हो गया क्या, ठीक है। सो गाइस अब क्या करें, बारबेक्यू बनाने आता नहीं है। हाँ, अगर आपको आता होगा तो कमेंट बॉक्स में बताएं कैसे बनता है, ताकि हम लोग अगले कैंपिंग में और अच्छे तरीके से बना सके। अब हम लोग कोशिश करेंगे डालने, थोड़ा और अच्छा वैसे बनाने का कोशिश करेंगे, ठीक है। अभी डालते तेल, ये गया सरसों का देसी, विदेशी नहीं है, विदेशी है तेल, इतने में तो हो जा रहा है। सो गाइस आपको मिक्स करने का तरीका शायद ही नहीं आता होगा, तो मैं आपको सिखाता हूँ सबसे बेस्ट तरीका। या कैंपिंग वगैरह में आप यूज़ कर सकते हैं। इसको ऐसे पकड़ना, इसको ऐसे ढक लेना, उसके बाद ओम जय जगदीश हरे। खैले बिना पेट जरे, ओम जय जगदीश हरे। हाँ देख सकते हो। अब इधर आओ, जरा देखो यार क्या मिक्स हुआ है, यार क्या मिक्स हुआ है। इसको मिक्स करना आप लोगों को नहीं आता होगा ना, सिखा देना। चलो इसी बात पे सब्सक्राइब कर दो। अब हम लोग जाएंगे यंत्र, इसको बोलते टुचकू यंत्र। कौन सा यंत्र, टुचकू यंत्र। ये हम लोग के इधर पड़ा हुआ था टुचकू यंत्र, अभी हम लोग इस्तेमाल करेंगे। ये डालेंगे इसके पहले इस्तेमाल करे फिर विश्वास करे। ये आ गया हमारा पनीर। हाँ एक पनीर, टमाटर तो पूरा जॉइंट ही है। सो गाइस काटा था टमाटर को गोल,
ये तो बन आधा गया। आधा। कोई बात नहीं, इसने गोल काटा था, ये देखो। इसको खाना है, हम लोग को कैसे भी खाएंगे। अब ये हमने लगा देते इसके अंदर। देखो भाई, इसके लुक पे मत जाना, स्वाद शिवम ने बनाया तो एक नंबर ही होगा। ये हो गया हमारा। ये कौन सा जानवर है, पहचान में नहीं ये आ रहा। कौन सा जानवर है गाइस? कमेंट करो क्या? कमेंट करके बताओ ये कौन सा जानवर है। ये है कांदा लहसुन। ये हो गया। उसका लगाएंगे हम सेकंड पनीर। ध्यान दो यार, सेकंड नहीं थर्ड लगाएंगे। ये हो गया पनीर। ओह माय गॉड, देखो गाइस कितना सही लग रहा है यार, क्या सही लग रहा है यार। अभी भी क्या बताइए, सब्सक्राइब करो। सो गाइस देख सकते हो आप, हमारा बारबेक्यू देखो बन रहा है। भुजना स्टार्ट कर दिया है, लेकिन हाथ भुजा रहा है इधर, हाथ ज़्यादा भुज रहा है। स्किन ज़्यादा जल रहा है। मैं तो सोच रहा हूँ उसके ऊपर रख देते हैं अपन, गैस के ऊपर ना, इसके ऊपर ही जल जाएगा यार। रख दे, रख दिए गाइस इसके ऊपर। नया वेट तरीके करते हैं का तो बनाने इसलिए का। लिट्टी चोखा बन रहा है, ऊपर लिट्टी डाल दिए। सो गाइस हमारा बारबेक्यू तैयार हो गया, ये देखिए आप। फुल जले जले कैसा लग रहा है सिर्फ टेस्ट। टेस्ट? अबे भाई सही है यार, एक नंबर ना। थोड़ा ज़्यादा ज़्यादा फ्लेवर आ रहा बाहर है। देख सकते हैं आप कितना अंधेरा है पूरा, थोड़ा जला जला फ्लेवर आ रहा है, बट जो कितना ज़्यादा जला जला फ्लेवर नहीं आएगा कि आग पे पका है ना गैस पे। और देखो किस कैसे धुआं निकल रहा है, देखना ये देखना, ये देखो, ये देखो, दिख रहा दिख रहा दिख रहा। तो गाइस खाते हैं और थोड़ा आराम करते हैं। बाहर थोड़ा सा ना कुछ तो ऐसा आवाज़ आ रहा था, हम दोनों गए थे ना लकड़ी लेने के लिए, तो आवाज़ आया था बहुत डेंजर ना। तो वैसे कभी भी ना याद रखना, जब आप कैंपिंग वगैरह में जाओगे ना, अकेले या सोलो या कोई रहेगा साथ में, तो हमेशा पॉजिटिव सोचना, निगेटिव मत सोचना। निगेटिव सोचोगे तो कोई भी चीज़ आपको यही लगेगा, और पॉजिटिव सोचो हमेशा। छोड़ो ना, हुआ सो हुआ, क्या है, कुछ भी नहीं है, छोड़ना कुछ भी नहीं। मैं तो अकेला बाहर घूम के आ रहा हूँ, फिर नहीं डर लग रहा है। बट वो थोड़ा सा सोचा था मैंने, बाद में थोड़ा सा चिल ले लिया। अकेले भी घूम के आ सकता हूँ मैं कहीं में, कोई टेंशन नहीं है। तो चलते थोड़ा खाते अपना बारबेक्यू, उसके बाद करते थोड़ा आराम। सो गाइस रात के अभी बज रहे हैं 2:30, टाइम दिखा शिवम 2:30 बज रहे रात के अभी। ये देख लो, अभी रात के बजे 2:40 मिनट। 2:40 हो रहा है, और मैं मेरा भाई इधर पे मस्त खा लिए। अभी हम लोग खाना भी ना खा के उठे हैं। अभी जस्ट हम लोग का खाना थोड़ा लेट ही हुआ है। अरे हो यार, गया। अरे इसको मेरे से जलाना नहीं लाइट आ नहीं रहा है। जलता है कभी। गाइस गाइस इसके अंदर मेरे करंट से कभी नहीं लाइट नहीं है, जलता और है। मेरे अंदर करंट है, इसके लिए लाइट तुरंत जल जा रहा है। इसके पास करंट ही नहीं है। गाइस सच्चाई तो बताओ, रात का 2:30 बज रहा है। सच्चाई बताओ तो आज मैंने नहाया नहीं है, इसलिए नहीं जल रहा है। ये देखो गाइस, सच्चाई बता रहा, नहाया नहीं है। नहीं नहाया। गाइस बारबेक्यू खाने में बड़ा मजा आ गया। गाइस बाहर से ना बहुत डेंजर आवाज़ आ रहा है, इसके लिए हम लोग कैंप पे आके बैठे चुपचाप। ये भी डर रहा है, मैं भी डर रहा है। इसको अभी बोलूंगा ना, अभी एक राउंड उधर से मार के जाओ, उधर से एक राउंड मार के आ तो जरा सा, उधर से राउंड मार के अकेला। अगर अगली बार कभी कैंपिंग हुआ तो पक्का जाऊंगा, इस बार नहीं। ये थोड़ा मन नहीं कर रहा है यार, समझ में रात ज़्यादा हो गई ना। बाहर आप देख सकते हो ना, बाहर देखो ना कितना अंधेरा है। देखो ये देखो, जब तक ये दिखा रहा तभी तक है, वरना अंधेरा ही अंधेरा है बाहर। पूरा रात का टाइम है ना, रात को 2:30 बज रहा है। आज हम लोग मस्त सुबह निकलेंगे घर पे आराम से, खा पी लिया। अभी थोड़ा जाएंगे आराम करेंगे यहाँ पे। मेरे को सर्दी भी हो गया है, यहाँ पे ठंडा भी चल रहा है, इसके लिए मैंने स्वेटर वगैरह पहन लिया है। अरे यार सो गाइस एक चीज़ कहना था, कैंपिंग में आ पाओ ना, तो आप अकेले अगर आ रहे हो ना तो थोड़ा रिस्क पे, मतलब ठीक ठाक है, आने के लिए कोई इशू नहीं है। बट आप जब बिगिनर्स हो ना, कहीं नए हो ना, तो आप डायरेक्ट जंगल मत चूज़ करो, जैसे हम लोग ने किया। डायरेक्ट नाइट कैंपिंग को डायरेक्ट जंगल ही ले लिया, और वो भी करजत का जंगल, जो मोस्टली सबसे डेंजर जंगल है, वो जंगल है। रात में तो कुछ दिखेगा नहीं, क्योंकि जंगल तो पूरा अंधेरा रहता है। तो हम लोग यहाँ पे भी कैंपिंग के। और गाइस बताना चाहता हूँ, हम लोग इतना मेहनत करते हैं, आप लाइक कम से कम लाइक और सब्सक्राइब तो चैनल को कीजिए। इतना हम लोग मेहनत करते हैं, आप ही को दिखाने के लिए करते हैं ना। हाँ, हम लोग तो घूमने को तो वैसे भी घूम सकते हैं गाइस, तो थोड़ा सा लाइक आपको करने में तो कुछ वो नहीं, हम लोग मेहनत तो करते ही है, बिना मेहनत का थोड़ी बोलते हैं आपको। हाँ बोलिए, इतना मेहनत करते हैं। आपको वीडियो अगर पसंद आएगा तो आप कमेंट में ज़रूर लिखिएगा, और मेरे को बारबेक्यू के बारे में बताइएगा, वो कैसे बनता है। भाई ने बनाया, पता नहीं कुछ भी डाल दिया, बन तो गया, खा भी लिए। अब गाइस कुछ नहीं मिलेगा, उससे अच्छा तो खाना ही है ना, नहीं खाएगा तो कैसा चलेगा। तो चलते थोड़ा आराम करते, और आप प्लीज़ थोड़ा ध्यान देना, लाइक सब्सक्राइब करना चैनल को, और नए हो तो और शेयर ज़्यादा से ज़्यादा करो वीडियो को, और एक कमेंट जरूर करना कि बताना कि क्या लगा आपको, कैसा लगा वीडियो, नाइट कैंपिंग करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए, ये ज़रूर बताना। तो चलते थोड़ा आराम करते हैं। गाइस आप थोड़ा सोते हैं और अपने माइंड को थोड़ा फ्रेश करते हैं। चलो गाइस गुड नाइट। क्या कर रहा है, सुबह मिलना है?
हो सके तो सुबह का वीडियो हेलो। दिखाएंगे, नहीं तो हम लोग सोच रहे हैं कि हम लोग सीधा जाके निकल ही जाए, वही बेहतर है। हाँ महाराज। सो चलते हैं। अरे महाराज कैंपिंग करने के लिए आया हो। सो गाइस कुत्ते के रोने का आवाज़ आ रहा है बहुत तेज, कुत्ते के चिल्लाने का आवाज़ आ रहा है। देखो सुनाई देता रहेगा आपको कुत्ते के रोने का आवाज़ और कुत्ते के चिल्लाने का आवाज़। कितना बज रहा है गाइस? टाइम हो रहा है गाइस, टाइम हो रहा है अभी 4:16। अभी 4:16 हो रहा है, मतलब सुबह होने वाला है और कुत्ते लोग का इधर रोने का आवाज़ आ रहा है। ये तो अच्छा है कि 3 बजे से पहले नहीं हुआ, अब भी हो रहा है तो ठीक है। बाहर दिखाता हूँ आपको, बाहर देखो, बाहर वहाँ से आ रहा है, यहाँ से आ रहा है। सो लगाते अपना फिर से, ये बंद करते पर्दा और आराम करते चुपचाप।